बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट बात्या मंथर तांडव लीला परे पुणी माड़ी आसुछि आउ एक लघुचाप सतर्क कला पाणीपाग विभाग लघुचाप पानी परे प्रबल वर्षा सेपटे वर्षा परे पुणी फेरिबो राज्य को शीत भयंकर हाड़भंगा शीतरे थरिबो सारा ओडिशा जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतो जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेबे बात्या मंथर तांडव लीला परे पुणी माड़ी आसुछि आउ एक भयंकर लघुचाप बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही सक्रिय घूर्णिबलय प्रभाव में सृष्टि हो पारे लघुचाप आज पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे वर्षा हेबार संभावना रही आसंताकाली राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा हो पारे बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेबे लघुचाप केते भयंकर हेबो ताहा घूर्णिबलय पर स्पष्ट जना पड़िबो तेबे लघुचापर प्रभाव ओडिशा पर कम रहिबो प्रभाव किंतु बात्या मंथर अवशिष्टांश वर्तमान बिहार उपर सक्रिय रही तेबे जहाँ प्रभाव में ओडिशा मध्य को बर्तमान पूर्वाली वायु प्रवेश करुचे आज पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे वर्षा संभावना होता बेले आसंताकाली राज्यर अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रही तेज आसंता 24 घंटा गंजाम गजपति नयगढ़ पुरी खोर्धा कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक अनुगुल ढेंकानाल बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर देवगढ़ संबलपुर बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ आदि किछि अंचल में हल्का मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही एपटे आज राज्य को फेरुछि शीत राज्यर दक्षिण अभ्यंतरण और उत्तर अभ्यंतरण विभिन्न स्थान में अनुभूत हेब प्रबल ठंडा राज्य मध्य को प्रवेश करुछि उत्तर पश्चिम दिगरु शुष्क ठंडा वायु प्रभाव 1 ରୁ 2 डिग्री कमिबो रातिर तापमात्रा आसंता 2 तारिख सारा राज्य में कमिबो रातिर तापमात्रा राज्य में अनुभूत हेब शीत 2 ରୁ 3 दिन मध्य 3 ରୁ 4 डिग्री कमिबो रातिर तापमात्रा एबडे पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन विलंब आसी शीघ्र चलीजिबो चलित वर्ष शीत अक्टोबर ରୁ नवेम्बर बात्यार मास होता बेले विभिन्न पाणीपाग नियामकों को नहीं आर्द्रतार मात्रा अधिक रोचे जो बर्तमान गुड़गुड़ी अनुभूत होती तेणु नियामक गुड़िकर परिसमाप्ति सहित आर्द्रतार परिमाण कमिले राज्य में कमिब रातिर तापमात्रा एवं अनुभूत हो शीत चलित वर्ष अक्टोबर शेष होगा बसला हेले बर्तमान पर्यंत शीतर देखा ना गत किछि दिन धरी वर्षा लगी रही बेले शीतर देखा ना राज्य में तेज खूब शीघ्र शीत होगा सहित वर्षा छाड़ा पर अधिक अधिक शीत अनुभूत होबार संभावना रही है तेज रविवार ठारू राज्यर यू जिले में पड़ो पहली शीत यू जिले में खसब तापमात्रा तेज बात्यार प्रभाव कमिबा पर राज्य में उत्तरा पवन बहिबा आरंभ होइछे फल रविवार ठारू पहली शीत अनुभूत हेबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते तेज नवेम्बर 2 तारिख आड़क सारा राज्य में तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइब उत्तर ओडिशार कंधमाल जाकि बालीगुड़ा फुलबाणी और गजपति गदापुर मोहनार सर्वनिम्न तापमात्रा 20 डिग्री तलक खसीपे झारसुगुड़ा राउरकेला पहालाड़ा बादाम पहाड़ और बहलतार 15 ରୁ 17 डिग्री बालीगुड़ा दारिंगबाड़ी गदापुर मोहनार 17 ରୁ 18 डिग्री या सहित दिल्ली चंडीगढ़ और लुधियाना तापमात्रा समान रही पारे एवं राजधानी भुवनेश्वर रातिर तापमात्रा नवेम्बर 5 सुधा 20 डिग्री तलक खसब यापर नवेम्बर 1 ରୁ खोर्धा और उत्तर उपकूल जिले में हल्का मध्यम धरण वर्षा हो पारे 31 तारिख में म्यांमार उपकूल में घूर्णिबलय संभावना रही है किंतु उत्तर पवन बढ़िबारु यह अधिक घनीभूत हेबो कि नहीं आसंता काली सुधा जना पड़िबो।